भारतीय जनता पक्षाने राज्यसभेची मला उमेदवारी घोषित केल्याबद्दल मी देशाचे पंतप्रधान श्री नरेंद्रजी मोदी देशाचे गृहमंत्री अमित भाई शहा त्याचबरोबर जे पी नड्डा जे भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष आहेत राज्याचे उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीसजी आणि महाराष्ट्र भाजपाचे अध्यक्ष श्री बावनकुळे यांचे मनपूर्वक आभार मानतो की माझ्यासारख्या नोख्यात म्हणाला त्या पक्षामध्ये गेल्यानंतर ताबडतोब ही जबाबदारी माझ्यावर त्यांनी सोपवली आणि त्या विश्वासाला मी सार्थक ठरेन भाजपाचं काम या राज्यामध्ये अधिक वाढेल वाढवण्यासाठी माझ्याकडून संपूर्ण सहकार्याने मदत आणि मेहनत निश्चित मी घेईल आणि महाराष्ट्राचे प्रश्न महाराष्ट्रातील विकासात्मक ज्या कल्पना आम्हा सर्वांच्या आहेत जनसामान्याच्या आहेत त्या राज्यसभेच्या सभागृहाच्या माध्यमातून निश्चित केंद्र सरकारच्या समोर आणून त्याच्यावर न्याय निश्चित मिळेल याबद्दल मला खात्री आहे आणि त्यामुळे या त्यांनी जो विश्वास माझ्यावर व्यक्त केला आणि ताबडतोब ही जबाबदारी राज्यसभा की उम्मीदवार दूँ जी याचिका व्यक्त की लिया है या शब्द अपुरे पड़ती पड़ता है मैं तनापास धन्यवाद व्यक्त करते आज आज भाजपा की राज्यसभा की उम्मीदवारों की घोषणा अभी हुई है और मुझे खुशी है कि आज भाजपा के इस लिस्ट में मुझे यहाँ पर स्थान मिला है उम्मीदवारी देकर इस चुनाव में मुझे उतारा गया है इसलिए मैं देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी देश के गृहमंत्री अमित शाह जी राष्ट्रीय अध्यक्ष भाजपा के श्री जेपी नड्डा जी और महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जी और महाराष्ट्र भाजपा के अध्यक्ष श्री बावन कुड़े जी इन सब का मैं तह दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि मेरे जैसे व्यक्ति को तुरंत उन्होंने एक ताकत देने के हिसाब से काम करवाने के हिसाब से मुझे राज्य राज्यसभा में उन्होंने मुझे मौका काम करने का यहाँ पर इरादा उनका घोषित किया है और मैं भी मेरी तरफ से जो भी अनुभव आज मुझे है राज्य के प्रशासन में मैं पहले भी सांसद रह चुका हूँ लोकसभा में दो बार उसका पूरा फ़ायदा भाजपा को और ख़ास करके जो देश की जनता की अपेक्षाएं हैं उनका आवाज़ बुलंद करने के लिए निश्चित तौर पर सभागृह में हाउस में उठाऊंगा और मुझे पूरी उम्मीद है कि सरकार भाजपा की आज है कल भी रहेगी और उस सरकार के द्वारा लोगों के जो अपेक्षाएं हैं उनको पूरा करने में मुझे कामयाबी मिलेगी ऐसे में अपेक्षा करता हूँ इसलिए मैं सभी श्रेष्ठी जो भाजपा की उनका आभार व्यक्त करता हूँ टुडे द लिस्ट ऑफ दी Rajya Sabha candidates uh, of the Bharatiya Chanta Party has been announced and I am very glad to know that my name has been announced as the candidate for the BJP uh, in Maharashtra. Uh, I thank the uh, countries, uh, the Prime Minister of India, Narendra Modi, uh, Sri Amit Bhai Shah, the Prime Minister of India, at the same time the National President of the BJP, Mr. J.P. Nadda, Deputy CM of Maharashtra, Devendra Furnaviji, and Maharashtra Bhajapa uh, President, Sri Bhavan who have been instrumental and uh, getting my name approved for the important uh, assignment i feel this is a, um, the faith this they have uh, put on me uh, the opportunity they have given me and a newcomer for me as a person like me joining just recently the bjp i think it's a more of a faith more of a uh, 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 from these uh, from the bjp side that they have the the thing that i'm capable and that's why they have entrusted this responsibility to me and i'm sure that uh, with this sort of faith they have reposed in me, I will be able to effectively function as a member of the Rajya Sabha at the centre, raise the issues of the common man uh, in the in the centre, and with today's BJP government in Maharashtra and definitely and in the country, and definitely in the coming times we will see that we have the BJP government again in in the centre, we'll be, we will be able to implement the, uh, the issues raised and the problems of the uh, common man of the country be resolved. So, I am grateful to the leadership for giving me this opportunity. So uh -huh. the, the region <laughs> दो इस बार राज्यसभा की उम्मीदवार घोषित हुई है किस तरीके से देखते हैं खास करके आपके आने के बाद जो मराठवाड़ा रीजन है वो कितना स्ट्रॉन्ग देखिए मैं समझता हूँ मराठवाड़ा ही नहीं नांदेड़ की भी जो बैकलॉग समझूंगा पॉलिटिकल बैकलॉग बीजेपी का वो आज इस फैसले से निश्चित तौर पर एक बोनस के रूप में मिला है नांदेड़ से दो विध सांसदों को यहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिली है राज्यसभा में एक हमारे साथी हैं गोपछेड़े जो भी नांदेड़ से बिलोंग करते हैं और भाजपा के डॉक्टर सेल के वो प्रमुख है महाराष्ट्र के हैं तो उनको भी घोषित किया गया है वो भी नांदेड़ से बिलोंग करते हैं तो मुझे खुशी है कि दूध दूध शक्कर योग जिसे कहते हैं के साथ भी मिलावट दोनों हो गई है और दोनों मिलने के बाद में मुझे लगता है एक खुशी का मौका है कि बड़े दिनों के बाद नांदेड़ को दो सांसद राज्यसभा में जाने का मौका बड़े दिनों के बाद मिला है और अभी आने वाला समय भी लोकसभा का सांसद भी नांदेड़ में भाजपा का ही होगा इसके तीन सांसद नांदेड देगा असे मी उमेद करतो ठीक आहे ना काही दिवस राव रावण म्हणतील काही दिवसांनी राम म्हणतील काय म्हणायचं ते म्हणूया मला त्यांच्या वक्तव्यावर काहीच या ठिकाणी व्यक्त करायचं नाहीये शेवटी निवडणुका आहेत लोकशाही आहे मतदानाच्या माध्यमात लोकसंख्ये लोकांच्या मतातूनच आपल्याला निवडून द्या यायचं आहे आणि मला खात्री आहे की नांदेडला जे बलस्थान जे राजकीय वनस्थान मी निर्माण केलेलं आहे ते अबाधित राहील आणि नांदेडची लोकसभेची जागा सुद्धा भाजपाचा मी जिंकून आणू निश्चितच दोन दोन हे दोन दोन राज्यसभेचे उमेदवार एका जिल्ह्यातून मिळण्याचा हा कदाचित क्वचित योग असेल तर काल अशोक चव्हाण होतं त्यांना राज्याच्या राजकारणात राहायची मान्य झाली नाही म्हणून त्यांना राज्यसभेला नहीं मनु तो मैं मना का है माजी का तेना कसा क्या संशोधना पर एक चौहान तभी हाँ महाराष्ट्र में अशोक जी जिस तरीके से कल से कांग्रेस के जो भी शीर्ष नेतृत्व कि डर के मारे जिस तरीके की है वहां पर लड़ना चाहिए लेकिन अशोक चौहान डर के मारे चले गए का उद्योग नहीं रहता है ये तो कहने की बातें हैं जब हम साथ थे इतने सालों की मुश्किलों में हम किसी से डरे नहीं और किसी डरने का सवाल ही नहीं पैदा होता है ठीक है अभी राजनीतिक एलिगेशन होते हैं और मैं कोई उनसे प्रशंसा की उम्मीद तो नहीं करता हूँ आने वाला समय ही बताएगा कि हम किस तरीके देखो ऐसा कि मैंने राजनीति में कई सालों में काम किया है और जो भी काम किया है उसमें मैं सक्सेसफुल रहा हूँ क्योंकि मेहनत करता हूँ तो ठीक है अब उनके ऊपर जिम्मेदारी है वो बताएं अपना करेज बताएं अपनी ताकत बताएं और कांग्रेस को उनकी ताकत से क्या मिलता है ये भी जनता देखेगी रीज़न क्या रीज़न हो सकता है मुझे लगा है बेटर अपॉर्चुनिटी है मैंने कहा ना

ठीक है मैं उनके बारे में अभी कोई वक्तव्य करना उचित नहीं समझता हूँ वो हमारी नेता रही है और तुरंत विपक्ष में जाने के बाद में मैं उनके बारे में टिप्पणी करूँ इतना बड़ा मैं नहीं हूँ भी इज्जत करता हूँ उनके बारे में शेवटपर्यंत्र कांग्रेस ज्यादा निर्णय वर्किंग फॉर दी पार्टी काम करता था था ना मैंने हाँ। कहा तो कारण क्या, का, कारण की क्या बात ऐसा है कि जो मूड ऑफ द नेशन है राजनीति में पल्स ऑफ द पीपल ये समझना जरूरी है लोगों का रुझान किस तरफ है ये समझना जरूरी है मुझे लगा देश का रुझान आज भाजपा की साथ है लोग भाजपा के साथ जाना चाहते हैं तो कोई भी चीज रुझान के खिलाफ में जाकर कितनी कामयाब हो सकती है ये भी एक प्रश्न चिन्ह है तो मुझे लगा यहाँ बेटर अपॉर्चुनिटी होती है यहाँ काम करने का मौका भी मिल सकता है मैं पहले से कांग्रेस वाला हूँ कांग्रेस में काम किया है मैंने जो भी काम किया उसमें यश मिला है मेरे को सवाल है कि आज जो बदलती हालात है उसके देखते हुए महाराष्ट्र की तैयारियाँ ये कितना चैलेंज स्वीकार करती है ऐसा कुछ मुझे नजर नहीं आ रहा लेट्स बी वेरी फ्रैंक इसलिए मैंने उसलिए फैसला किया कि ठीक है हम लोगों की जो मूड है लोगों का जो नेशन का जो मूड है उससे लग जाएंगे कालचं नाही विशेष गेल्या अनेक वर्षापासून मी काँग्रेसमध्ये काम केलेलं आहे काँग्रेसची कार्यपद्धती मला माहिती आहे आणि मी अनेक राजकारणात अनेक चढ उतार पाहिलेले आहे आणि त्यामुळे नाराजी नुसती व्यक्त करून उपयोग काय असतो शेवटी असा आहे कुठल्याही गोष्टीचा त्याच्यामध्ये लॉजिकल फॉलो ऍक्शन असायला पाहिजे नुसतं त्या ठिकाणी नाराजी व्यक्त करण्यापेक्षा विजिबल ऍक्शन टाइमली ऍक्शन

भाजपा ज्वाइन कर चुका हूँ कांग्रेस में जो होना है उनके कर्मों का फल होगा मुझे उसमें कुछ कहना नहीं है मैं यहाँ मैं यहाँ उतरा हूँ मैदान में और मैं मेहनत करूंगा और भाजपा से कांग्रेस के लिए मेहनत जितनी ईमानदारी से किया है वैसे ही ज्यादा ईमानदारी से काम मैं भाजपा के निश्चित तौर पर करूंगा और जो उम्मीदें मुझ पर भाजपा के नेतृत्व ने लगाई है उसको ज्यादा से ज्यादा पूरी करने का प्रयास मेरा रहे How do you see the strengthening of uh, the BJP in Marathwada? You see, with changing times, things have changed drastically uh, in the state as well as Marathwada. I would like to come to a figure immediately because uh, with the change scenario, I will have to first go into the depth of uh, the local situation. But I am pretty confident that uh, BJP will perform uh, definitely better in, in, in Marathwada as such. Already there are a few seats. I think we will add a few more to that with the combination of Shiv Sena with uh, Mr. Shinde. किती काही करतो काँग्रेस सोडणार नाही पण आमच्याकडे राजकारणी घेऊन गेलो होतरी कोणी ऐकत नाही आणि त्याच्यामुळे आम्ही सगळे काँग्रेसचे खासदार सतरा खासदार आमदार आहेत आम्ही वैताशा आमच्या पक्षाचे

मिलिंद देवरा एक जुने सहकारी आहेत अनेक वर्षापासून त्यांचा परिचय माझा आहे त्यांच्या वडिलांपासून माझी चांगले संबंध राहिलेले आहेत त्याच्यामुळे त्यांचा परिचय आहेत आणि त्यामुळे मिलिंद देवरा मी आणि बाकीचे भाजपचे जे सहकारी ज्यांना तिकीट मिळाले गुपछेडे असतील मेधा कुलकर्णी आहेत या सगळ्यांचं मी मला पूर्वक अभिनंदन करतो की संधी निश्चित मिळते आहे आणि तिथे हंडोरे नाही दिले त्यामुळे सभागृह त्यांची भेट होईल